हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन अपने सहाबियों से फरमाया कि मेरे बाद मेरी एक ऐसी उम्मत आएगी जिन्हें कुरान किताब की शक्ल में मिलेगा और वो लोग बगैर अल्लाह को और अपने नबी को देखे ईमान लाएंगे। उन लोगों का ईमान काबिले तारीफ है और उन्हें उनके नेक अमल का सबसे ज्यादा अजर मिलेगा, क्योंकि बगैर देखे ईमान लाना कोई आसान काम नहीं। हम एक ऐसी उम्मत हैं जिन्होंने कभी अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा, कभी अल्लाह को नहीं देखा, कभी वही उतरते हुए नहीं देखी। हम जब भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद